ये बर्ड का बेबी यहाँ कैसे पड़ा हुआ है? सुबह सुबह मेरे घर पे बहुत सारे मंकी आ जाते हैं। इनमें से एक मंकी मुझे देखकर मुझ पर अटैक कर देता है, लेकिन आज तो मैं बाल बाल बच गया। तभी मैं देखता हूँ कि इन सारे मंकियों ने मिलकर चिड़िया का घोंसला तोड़कर नीचे फेंका हुआ है। तो मैं डंडी लेकर आता हूँ, इन सभी को भगा देता हूँ। जब मैं घोंसला उठाकर देखता हूँ तो इसमें एक भी बच्चे नहीं होते हैं, और तभी मुझे जमीन में एक बच्चा दिख जाता है, और इस बच्चे को मैं टूटे फूटे घोंसले को ठीक करने के बाद वहीं पर रख देता हूँ जहाँ पर इनका पुराना घोंसला होता है। मैं जा ही रहा होता हूँ कि तभी मुझे एक बच्चा जमीन में और दिख जाता है, और इसे भी घोंसले में रखने के बाद मैं और बच्चों को ढूंढने लगता हूँ। काफी देर ढूंढने के बाद मुझे ये लास्ट